सर्दियों का मौसम आ गया है, मौसम चेंज होने के साथ साथ वायरल हो रहा है, खांसी हो गई है जो कि ठीक ही नहीं हो रही है। उसे ठीक करने के लिए आपको क्या करना है, बराबर क्वांटिटी में अदरक का रस और शहद, इन दोनों चीजों को ले लीजिए। उसके बाद आपको इसको पी लेना है या फिर आप इसको चाट लीजिए। अदरक और शहद क्या करता है, आपके गले को नेचुरली रिलैक्स करेगा और साथ ही साथ आपके खांसी को ठीक करने में हेल्प करेगा। तो आप इसको हफ्ते में 2 बार ले लीजिएगा, आपकी खांसी में बहुत जल्दी आपको राहत मिलेगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करिए और ऐसी वीडियोस के लिए मुझे फॉलो करिए।